सो एनवीडिया ने यहाँ पे अभी DLSS 5 की यहाँ पे स्टार्टिंग करी है, तो भाई यहाँ पे ना बहुत ज्यादा कंट्रोवर्सी भी हो रही है। अगर आप देखो यार नहीं जानते कि DLSS होता क्या है, तो इन शॉर्ट में अगर मैं बताऊँ, ये जो है ना आपके गेम्स के रेजोल्यूशन को अपस्केल करती है और देखो परफॉर्मेंस भी इंप्रूव करती है। आपका गेम जो है वो 1080p सेट हो सकता है, लेकिन क्वालिटी जो है वो 2K और 4K वाली आ सकती है। सो यहाँ पर देखो इन शॉर्ट में तो ये कहते हैं, यहाँ पे देखो मेनली इशूज की बात करना, तो इशूज यहाँ पे ये आ रहे हैं। पहला है परफॉर्मेंस, क्योंकि डेमो के टाइम एनवीडिया ने 2 RTX 5090 का यूज किया था। अब देखो डेवलपर्स ने यहाँ पे ये बोला है कि लॉन्च तक सिंगल RTX 5090 पे भी काम करेगा। अब देखो यार ये तो है ना, ये तो यार देखो टाइम ही बताएगा। अब दूसरा जो मेन चीज है ना जिसके ऊपर कंट्रोवर्सी मेनली हो रही है, अभी तक जितने भी सैंपल्स दिख रहे हैं ना यहाँ पे, उसमें बहुत ज्यादा AI वाली वाइब है, जो कि यहाँ पे लोगों को ना बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहे हैं। सो आपके क्या थॉट्स है कमेंट में जरूर से बताना, लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना।